हेलो दोस्तों, स्वागत है और एक नई वीडियो में। देखिए दोस्तों, जब आप साइकिल चलाते वक्त चेन बार बार खुल जाए, गिर जाए, यहाँ पर जैसे कि फंस जाए, इस जगह पे आप नहीं उठा पा रहे, दिक्कत हो चेन उठाने में, तो किस तरह कर सकते हैं आप। देखिए यहाँ पर जैसे कि देख लें कि चेन मेरा बहुत ही लूज है, तो आप अपने घर पे ही आए तो नहीं। दोस्तों सबसे पहले नट को खोल लेते हैं और टाइट कर देते हैं चेन को टाइट कर देंगे तो नहीं खुलेगा मेरा चेन, और स्कूल जाते वक्त नहीं गिरेगा। तो दोनों तरफ टाइट करना है और देख लेना है कि मेरा कितना टाइट हुआ है कि नहीं। देखिए जब इधर का नट खोल के जब टाइट किए तो इधर चक्का आ चुका है, इधर साइड हो चुका है। अब इधर वाला खोल के इधर करना है हमको, तब जाके बीच में हो जाएगा चक्का, बीच में हो जाएगा तो अच्छा घूमेगा चक्का और सीधा भी रहेगा। ना ये सब ब्लॉक बना ভালো হয় গাড়ি ছোট দু তিনটা বানাই দিবি এই যাও चलिए अब घुमा के देख रहे हैं कि मेरा ब्रेक सट रहा है कि थोड़ा बहुत सट रहा है, तो पीछे करना पड़ेगा ब्रेक। इधर हो देखो ना, तो टाइट ना है, तो टाइट कर। चलिए घुमा के देख रहे हैं, देखिए मस्त घूम रहा है और कहीं पर भी नहीं सट रहा है। चलिए मेरा चेन हो चुका है टाइट। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लीजिए, वंदे मातरम।